नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल ऑनलाइन गुरुदेव में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट रिव्यू ऑफिसर कंप्यूटर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट है वो पोस्टपोन हो गया है। यूपी में बाकी सारे एग्ज़ाम्स का क्या हुआ, क्या इस मौजूदा स्थिति में एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराना पॉसिबल हो पाएगा या नहीं, सरकार ने क्या निर्णय है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो पूरी देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन कर रहे हैं और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ें। हम आपको प्रिपरेशन के रिगार्डिंग टॉपिक वाइज वीडियोस प्रोवाइड कराते हैं। एंड कोई भी इस प्रकार का लेटेस्ट नोटिफिकेशन होता है एग्ज़ाम से रिलेटेड तो सबसे पहले आप तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं इस वीडियो में टाइपिंग टेस्ट पोस्टपोन हो गया है, बाकी एग्ज़ाम्स का क्या होगा, पूरी डिटेल। तो आरओ और सीए इलाहाबाद हाई कोर्ट रिव्यू ऑफिसर कंप्यूटर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट पोस्टपोन हो गया है। और जो अभी कंडक्टिंग होना था 29/7/2020 को। और देखिए, जब टाइपिंग टेस्ट पोस्टपोन हो गया, जिसके लिए कुछ चुनिंदा ही बचे थे क्योंकि बहुत लिमिटेड वैकेंसीज थी, उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो उन एग्ज़ाम्स को कराना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं हो पाएगा जो जिसमें लाखों लाख स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है। क्योंकि स्टूडेंट जाएंगे बाई ट्रांसपोर्ट वहाँ से लेके और पूरा एग्ज़ाम हॉल तक, फिर वापस आना, रुकने की व्यवस्था में बहुत ज़्यादा संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है, जिस कारणवश एग्ज़ाम कंडक्ट कराना यूपी में बिल्कुल पॉसिबल नहीं हो रहा है। देश में मौजूदा हालात इतने ख़राब हो चुके हैं कि 40,000 से ऊपर डेली केस हैं, जिस वजह से एग्ज़ाम कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। एसएससीज ने भी अपने सारे एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए हैं, अक्टूबर नवंबर में सारे एग्ज़ाम्स कर दिए हैं, जिसके रिगार्डिंग भी हमने आपको सबसे पहले जानकारी दी थी। तो टाइपिंग टेस्ट था जो 29/7/2020 को, उसको इसी सीरीज़ में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पोस्टपोन कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये वो नोटिस है इलाहाबाद हाई कोर्ट का जिसमें इन्होंने एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट बोला है। इट इज़ हेयर बाय इन्फॉर्म दैट टेस्ट सेकंड एग्जामिनेशन कंप्यूटर रिव्यू ऑफिसर और कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट का 29/7 को जो था पोस्टपोन कर दिया गया है। देखिए, ये वो नोटिस है। नेक्स्ट शेड्यूल ऑफ अबव सेड एग्जामिनेशन शैल बी नोटिफाइड इन ड्यू कोर्स। अगला आदेश तक आपका ये फर्दर जो नेक्स्ट आदेश आएगा वो नोटिस के द्वारा आपको बता दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, टाइपिंग टेस्ट तो पोस्टपोन हो ही गया है। तो यूपी में कोरोना बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जिस वजह से बाकी एग्ज़ाम्स भी कराना संभव नहीं है। और एसएससी ने भी अपने सारे एग्ज़ाम इसी सीरीज़ में पोस्टपोन कर दिए हैं। सारे अक्टूबर नवंबर में आपके एग्ज़ाम होंगे एसएससीज के, क्योंकि लाखों लाख स्टूडेंट जाएगा तो फिर एग्ज़ाम कराने में प्रॉब्लम होगी। अब एग्ज़ाम कराना इससे संभव नहीं हो पा रहा है फ्रेंड्स। तो देखते हैं बाकी जो भी सरकार का आदेश होगा, वैसे जैसा होता है हम आपको बताते रहते हैं। तो ये था इस सीरीज़ में आरओसीए का लेटेस्ट नोटिस जो आप तक पहुंचाया। इसी तरह के नोटिस, नोटिफिकेशन और प्रिपरेशन के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो इसी प्रकार की न्यूज़ पाने के लिए वे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़ें, बेल आइकन दबाएं, घर पर रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें फ्रेंड्स। थैंक यू, जय हिंद। जैसे ही कोई लेटेस्ट न्यूज़ होती है एग्ज़ाम, यूपी एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग, सबसे पहले आप तक पहुंचाई जाएगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, जय हिंद।